वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेरी रसोई। आज हम आपको प्याज और पालक के पकौड़े बनाने के बारे में बताऊंगी। इसके लिए हमें चाहिए 3 प्याज, जिसको मैंने लंबे लंबे बारीक काट लिए हैं। मीडियम साइज़ के प्याज थे, इनको मैंने बारीक काटा है। पालक इसको अच्छी तरीके से धो के मैंने काट लिया है। गरम मसाला, बेकिंग सोडा, रेड चिली पाउडर, हींग पाउडर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, कॉमन सॉल्ट और बेसन और पानी। पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम ये सभी सामग्री बेसन में मिक्स कर देंगे। ये बारीक कटी हुई हरी मिर्च, नमक टेस्ट के हिसाब से, प्याज, पालक बारीक कटी हुई, लाल मिर्च और गरम मसाला। ये सारी सामग्री हम इस तरीके से ऐड कर देंगे। हींग डाल देंगे हम। नमक थोड़ा सा हम और ऐड करेंगे इसमें, और इसको अच्छी तरीके से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें मिक्स करते जाना है। सारे इंग्रेडिएंट्स जो थे वो मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी अंदाज से डालना है, ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। ये देखिए, इस तरीके से हमें पेस्ट को इतना ही गाढ़ा रखना है पकौड़े के, ऐसे ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है सारा इंग्रेडिएंट्स। अब इसे हमें 5 मिनट के लिए कवर करके रख देना है, थोड़ी देर। पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा जो बेसन का जो पेस्ट था वो बिल्कुल स्मूथ हो गया है। पेस्ट देखिए बिल्कुल गाढ़ा हो गया है तरीके से। अब हम सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल डालेंगे पकोड़े बनाने के लिए। गैस ऑन कर लेंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। अब हम इसमें बनाने के समय ही बेकिंग सोडा मिक्स करेंगे तरीके से। ऑयल भी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम इस तरीके से लेकर मटेरियल को तरीके से बनाते जाएंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इस तरीके से हमें फ्राई करते जाना है। अब ये हमारे थोड़े से और ब्राउन करना है, थोड़े से लाइट ब्राउन और करेंगे हम। देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरीके से हम सारे पकोड़े फ्राई कर लेंगे। ये देखिए पकोड़े इस तरीके से बन के रेडी हैं। आप इस तरीके से बनाइए पालक की पकोड़े। ये बहुत ही हेल्दी होती है पालक, और अगर इस तरीके से आप पकोड़े बनाएंगे तो ये सभी को पसंद आएंगे पालक के पकोड़े। सर्व करने के लिए रेडी हैं।
ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे किसी भी सीज़न में बनाइए, ये बहुत ही अच्छे लगेंगे। इसे आप चिली सॉस और टमाटो सॉस के साथ सर्व कर से करिए, ये सभी को पसंद आएंगे इसका टेस्ट। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा, इसको लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे हमारी नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक यू व्यूअर्स।